दोस्त नमस्कार, मैं देवसेन और आप देख रहे हो मेरे चैनल देव क्रिएशन पुरई। मैं आपको ले जा रहा हूँ भिलाई का मैत्री गार्डन, जो बहुत विख्यात है। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। ये है तो इधर जाता है म्यूजिकल फाउंटेन, चिड़ियाघर, प्रगति मीनार, मिनी ट्रेन, म्यूजिकल फाउंटेन। ये है हाथी जो सीमेंट का बना हुआ है, तो उसके बच्चे हम आपको दिखा रहे हैं। भिलाई मैत्री गार्डन चिड़ियाघर, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। इधर देखिए गार्डन है पूरा। ये अशोक चक्र सामने। सकल लॉन, मोमबत्ती लॉन, आगे मस्त नज़ारा। बहुत ही ज़बरदस्त गार्डन का लुक। इधर बच्चे लोग झूला झूल रहे हैं। हेलो दोस्तों, मैं दिखाने जा रहा हूँ आपको ये प्रगति मीनार, जो मैत्री गार्डन के अंदर में है। वहाँ से नज़ारा अद्भुत लगता है, बहुत ही अद्भुत नज़ारा। ये चिड़ियाघर जाने का रास्ता है। देखिए ये लिखा है सामने, चिड़ियाघर, नौका विहार, कार्यालय, और इधर गार्डन। वो जो दिख रहा है बैल, उसका एक सीन छत्तीसगढ़ी मूवी छैया बुइया का लिया गया है।
बहुत ही अद्भुत नज़ारा, गार्डन का लुक ज़बरदस्त लग रहा है। हम जू में प्रवेश करने जा रहे हैं, मैत्री बाग जू। हाथी पिंजरा में नहीं रखे हाथी ये प्रवेश कर लिया, तो आइए चलते हैं, दिखाते हैं आपको जानवर। ये देखो बंदर जंगल में घुसा हुआ है। यहाँ भी एक बंदर है। इस बंदर बोनेट बंदर, कुछ सेल में खाली है। यहाँ दिखा एक बंदर, वो देख कैसे झूला झूला। ऐसे झूलना झूल रहा है रेस। देखा कूदा, वाह। से ही कहाँ है, दिख नहीं रहा है। अच्छा बैठा है। चलो चलो मोर दिखाते हैं आप लोग को वीडियो के माध्यम से। ये देखो मोर, ये देखो मोर। बैठा हुआ है। मगरमच्छ देखना है मुझको, मगरमच्छ। ये तोता अंदर बैठा है, जाली लगा हुआ है, दिख नहीं रहा है इतना। ये चील वहाँ बैठा है। ये चील वो बैठा है। क्या चीज है? खरगोश दिखाएंगे और वहाँ एक बैठा है वाइट वाला। कछुआ वीडियो कैसे बनाते हैं?
दबा देना तब बनी में बना लो कैसे बना तुम्हें बता दो पहले से दबा जाने में तब मस्त है ना ये है अजगर घुसा हुआ है वो शायद दिखेगा आप लोग को इसी में है यहाँ होगा सांप के पीला है रे सांप के पीला ही है कहाँ जिंदा है नहीं मर गए तक सड़क फेंक दे रही है अंदर में बैठा है वो आधा उला पड़ी हुई दामिनी राधा आपका नाम धीरज बाबी कंचन शेर भालू नहीं असली थी पापा और तीन से नहीं देखे आती समझ जाएंगे नहीं तो खाना क्या चीज़ है? रोसी पिलिकन रोटी अब जो भी खिलाओ तो खाते हैं ऐसा ही है। रोजी पिलेकन औसत आयु 20 से 25 वर्ष भोजन मछली मेढा ग्रे पेलिकन वही है वो हाँ कलर वाला इसमें क्या है इसमें क्या है अब भालू अंदर में है पिंजरा के अंदर है भालू है ये देखो हिरन नीलगाय जमा हुआ है ये हाइट में कहाँ मारा था तो सामने खाई थी ना चलो आगे क्या तो साला कुत्ता रहता कम से कम चलो पानी हाँ चलो पानी ये इसको बोलते रिया फील ओरिजिनल ऊपर ये खुले है आजाद है उसको नहीं देखते ना और ये बांधे वाले को देखते ये ओरिजिनल है क्या आजाद देश के आजाद पंछी ये है बारासिंगी पहले म्हणते बारासिंगी ये काय मगर 12 तो नहीं है 4 है 7 बहुत में रहता ना बारासिंगी हमारे इसमें कोटरी हाँ अब उसका सिंह का वो बनाते ये है हिरन बारहसिंह है ना ये आया है मेरे पास झगड़ा हो गया क्या?
ब्लैक बक। झगड़ा हो गया उनका। अभी देखो ये क्या है, वो देखो कहाँ है बताओ, वो है ना, इधर आओ वो देखो, देखिए लग ना जाए। अच्छा बुलाओ उसको, बुलाओ। लकड़ी हमने कुछ लक्ष्य का रसी कैसे चल रहे मामा? कोकाटी, लवबर्ड, डायनासोर। घर जाना कि नहीं जाना? अरे आज भी आएंगे ना फिर। आज मामा का बर्थडे है, केक काटेंगे। बड़े कछुआ Magical formation. मौसम बिगड़ रहा है, चलो जल्दी चलते हैं घर। ट्रेन है, ट्रेन, मिनी ट्रेन। ये देखो पैसा लगता है एक आदमी को 50। इससे घुमा है।